अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप सब देख सकते हैं, हानी म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट्स पे हमारा ये नया प्रोडक्ट लॉन्च हुआ है। बिल्कुल फ्रेश अराइवल है ये यूकेलेली 26 इंच 26 इंच यूकेलेली है। हमारे पास इसका नया स्टॉक अभी आया है, तो ये आप लोगों को एक क्विक ओवरव्यू दे देते हैं। पहले प्रोडक्ट को थोड़ा सा दिखा देंगे, इसके बाद हम आपको इसको प्ले करके इसका साउंड भी चेक करवा देते हैं। हरिकेन इसका ब्रांड है। मैट फिनिश के अंदर ये यूकेलेली है। 26 इंच इसका साइज़ है, जैसा कि आप देख सकते हैं। फिनिशिंग चेक करें आप इसकी। ये साइड पे जो है ये बाइंडिंग है, सेलुलॉइड बाइंडिंग है प्रॉपर, और ये मैट फिनिश के अंदर है। बहुत ही प्यारा लुक है। सारे नए कलर इसके अंदर हैं, ये बिल्कुल नया कलर है। नॉर्मल ये नेचुरल वुड कलर में या ब्लैक कलर में आता है, ये आप देख लें। बैक साइड से भी देख लें, ये इसके अंदर डाई कास्ट ट्यूनिंग कीज़ लगी हुई है। अब हम आपको इसका थोड़ा सा प्ले करके साउंड वगैरह भी चेक करवा देते हैं।